तो हेलो दोस्तों, बात करने वाले हैं नथिंग फोन 3A के बारे में। जानेंगे इसका फुल डिटेल्स और फुल रिव्यू। दोस्तों बात करते हैं हम डिस्प्ले से। 6.77 इंच का FHD प्लस एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ देखने को मिलेगा। तो डिस्प्ले काफी इंटरेस्टिंग, काफी उबाल का देखने को मिलता है। दोस्तों वहीं बात करते हैं इसका प्रोसेसर के बारे में। तो प्रोसेसर इसमें स्नैपड्रैगन का 7S Gen 3 प्रोसेसर इसमें यूज किया गया है, जो कि बढ़िया चिपसेट, अच्छा चिपसेट माना जाता है। दोस्तों बात करते हैं इसका मेन कैमरा सेटअप का। तो 50 मेगापिक्सल का आपको मेन कैमरा देखने को मिलता है, 50 मेगापिक्सल का आपको 2x टेलीफोटो जूम लेंस देखने को मिलता है और 8 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है। दोस्तों कुल मिलाकर 3 कैमरा आपको देखने को मिलता है। दोस्तों ठीक है, वही बात करते हैं इसका सेल्फी कैमरे का। तो सेल्फी कैमरा आपको 32 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है, जो कि एक बेहतरीन सेल्फी लेकर आपको आराम से देता है। दोस्तों बात करते हैं बैटरी का। तो बैटरी इसका 5000 मिली एम्पियर का बैटरी देगा। बैटरी बैकअप में आपको कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता है। दोस्तों अगर बात करते हैं इसका प्राइस का, तो 8GB रैम 128GB इंटरनल 24,990 रुपीज़ में ये फोन आपको देखने को मिलता है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक देख रखा है, जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, सपोर्ट, लाइक, शेयर जरूर कीजिएगा। थैंक यू।